कमल चैलेंजर प्रेजेंट्स। हाथ तो लीजिए मेरे दोस्तों, सिंगर दिवाकर बघेल की आवाज में कमल चैलेंजर की प्रस्तुति में। और ये भी एक गाना तो कैसे ए साली कैसे कर रही बेटो, ए साली कैसे कर रही बेटो, जीजा ने दर पटकी जाती आलई भर लई जेट। कैसे कर रही बेटो, जीजा ने तेरी पटकी जाती आलई भर लई जेट। बहुत अच्छे और कैसे ए आयो जीजा आधी रात पे, फेरो हाथ जाके आल पेट पे। आयो जीजा आधी रात पे, फेरो हाथ जाके आल पेट पे। और ये बंदा तब कर ले जाने गेट, ये बंदा तब कर ले जाने गेट, जीजा ने दर पटकी जाती आलई भर लई जेट। साली कैसे कर रही बेट, जीजा ने दर पटकी जाती आलई भर लई जेट। जीतू बघेल नायकपुरा वाले और सिद्धार्थ बघेल मरगपुरा मुरैना।
जाते सेट, किनाने में तो जाते सेट, जीजा ने दर पटकी जाती आलई भर लई जेट, साली कैसा करी